Good morning everyone. Myself Dr. Jyotika Agrari Kapoor. I am a classical homeopath practicing in Ludhiana since 12 years. और हमने अभी कफ की 2 वीडियोस बनाई हैं, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। तो ये वीडियो देखने से पहले वो आप 2 वीडियो ज़रूर देखें। इस वीडियो में मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगी दोनों वीडियोस का। तो पार्ट 1 पार्ट 2 देखने के बाद जब आप ये थर्ड पार्ट देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। तो इसमें हमने पार्ट 1 में क्या किया था, हमने इंट्रोडक्शन पार्ट बताया था। कफ किस तरह की होती है, कितने तरह की होती हैं, क्यों होती हैं, ये हमारी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है। तो ये सब चीज़ें मैंने उसमें डिस्क्राइब की हैं। अकॉर्डिंग टू कैरेक्टर एंड अकॉर्डिंग टू टाइम पीरियड मैंने उसमें कफ को डिवाइड किया है और उस हिसाब से आपको कफ के बारे में थोड़ी सी इंट्रोडक्शन दी है। सेकंड पार्ट में जो है हमने कुछ मेडिसिन्स को लिया है, जिसमें हमारी जो बहुत कॉमनली यूज्ड मेडिसिन है जैसे ड्रोसेरा, एकोनाइट, स्पॉन्जिया, ये 3 मेडिसिन्स को मैंने मेंटल कैरेक्टरिस्टिक के साथ, उसके मेंटल सिम्टम्स के साथ थोड़ा डिटेल में डिस्कस किया है, जिससे आपको थोड़ी सी इसकी पिक्चर भी क्लियर होएगी तीनों मेडिसिन्स की। अब थर्ड पार्ट में मैं कुछ डिफरेंट सा करना चाह रही हूँ। तो इसमें मैंने आपको कुछ ऐसी मेडिसिन्स के बारे में बताना है जिसमें कुछ रेयर मेडिसिन्स भी आएंगी जो हमारी कॉमनली क्लिनिक में यूज़ नहीं होती ओपीडी में। तो मगर उसमें कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं कफ के कई पेशेंट ऐसे आते हैं हमारे पास जो मतलब बहुत मुश्किल हो जाते हैं ठीक करना। अभी जैसे नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी तो उस टाइम पे कफ के बहुत पेशेंट आए मेरे पास, और उसमें कई पेशेंट जो मैं मतलब मेडिसिन देती थी मगर फेल हो जाती थी उसमें। तो मेरे को कफ में डिटेल में जाके पढ़ने की ज़रूरत मुझे फील हुई कि हाँ, हमको कफ को थोड़ा सा सीरियसली लेना चाहिए, क्योंकि पेशेंट का विश्वास बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आप कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं एक्यूट में जिससे पेशेंट एकदम से, अगर कफ के सिम्टम्स हैं या फीवर है, कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो उसको बहुत परेशान कर रहा है, और एकदम से जब आप सही मेडिसिन सेलेक्ट करके उसको देते हो और वो एकदम से जब ठीक होता है तो पेशेंट का एक विश्वास बनता है आपके ऊपर, फिजिशियन के ऊपर, कि होम्योपैथी स्लो काम नहीं करती, एक्यूट में बहुत ही फास्ट काम करती है। तो वहाँ से आप अपने पेशेंट का एक विश्वास जीत सकते हो। तो ऐसे केसेस पे हमको ध्यान देना चाहिए, ऐसा नहीं, इनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। जो छोटे छोटे हमारे कफ, कोल्ड, फीवर और हमारे जैसे हेडेक के कई बार पेशेंट आ जाते हैं एक्यूट में, माइग्रेन के, या क्या कहते हैं हमारे फूड पॉइजनिंग, इस तरह के जो केसेस होते हैं, इससे पेशेंट का विश्वास आपके ऊपर बनता है। तो इन केसेस के ऊपर आपकी बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए। तो इसमें मैंने क्या किया है कि इस पार्ट में मैंने ये बताना है कि जो हमारे कफ की कुछ रेयर मेडिसिन भी बताऊंगी, कुछ कॉमनली यूज मेडिसिन बताऊंगी, कुछ करेक्टरिस्टिक के साथ। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, वीडियो शायद लंबी हो जाए क्योंकि काफ़ी मेडिसिन हैं इसमें। तो कुछ करेक्टरिस्टिक भी अगर आपको उसके याद रहेंगे तो आप इजीली मेडिसिन सेलेक्ट करके और मतलब इस तरह की प्रॉब्लम्स को इजीली क्योर कर सकते हो। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मेडिसिन है हमारी इरियोडेक्टोन। इसमें हमारे कफ कैसा होता है, इरियोडेक्टोन का कफ होता है वीजिंग के साथ होता है। इसमें बहुत ज़्यादा वीजिंग आपको सुनाई देगी कफ के साथ, और वीजिंग करते करते ही पेशेंट कफ करेगा। वीजिंग ज़्यादा होएगी, कफ कम होएगी। तो वीजिंग, कफ, और ये रिलीज होती है बाय एक्सपेक्टोरेशन। जैसे ही वीजिंग करने के बाद, वीजिंग मतलब ब्रेथलेसनेस होएगी और एक वीजिंग साउंड आपको सुनाई देगी पेशेंट की खांसते समय, और वो कफ करेगा साथ में। और जब वो एक्सपेक्टोरेट करेगा, बलगम निकालेगा, तो उससे उसको थोड़ा रिलीज फील होएगा और रिलीफ फील होएगा। तो इरियोडेक्टोन एक मेडिसिन है। आप इसमें वीजिंग के साथ कफ होएगी विद रिलीज ऑफ एक्सपेक्टोरेशन, रिलीव द पेशेंट। फिर सेकेंड मेडिसिन हम लेंगे एंटिम आर्स। एंटिम आर्स में एंटिम आ गया तो बलगम, जैसे हमारे एंटिम टार्ट में है उसमें भी बहुत ज़्यादा बलगम होती है, तो एंटिम कंटेंट है तो इसमें बलगम आपको होएगी बहुत ज़्यादा। और ये बेसिकली ओल्ड एज में हम देखेंगे। और आर्स कंटेंट है तो आर्स वाले कुछ सिम्टम्स आपको दिखेंगे। फास्टिडियसनेस है, बहुत पर्टिकुलर है, थोड़ा एवराइज है ना, और टॉक अबाउट मनी, इस तरह के आपको साथ में मेंटल सिम्टम को भी आपको रिलेट कर सकते हो। एंटिम और आर्स दोनों का आप करेक्टर आ जाएगा इसमें। ओल्ड एज में कफ में बहुत यूज होती है। लॉट ऑफ वीजिंग, इसमें भी बहुत ज़्यादा वीजिंग होती है, वीजिंग साउंड के साथ कफ होती है, प्लस एक्सपेक्टोरेशन बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें एंटिम है तो कफ के साथ बलगम भी बहुत ज़्यादा होएगी। तो विद एक्सपेक्टोरेशन, वीजिंग विद एक्सपेक्टोरेशन ओल्ड एज में। थर्ड एक रेयर मेडिसिन है
कोरेलियम रूब्रम जो है, इसकी कफ को हम पर्टिकुलर इसकी कफ को हम बोलते हैं मशीन गन कफ, ठीक है। तो इसमें पैरोक्सिम्स बहुत सारे होते हैं, है ना, सो मच पैरोक्सिम्स हार्डली टेक अ ब्रेथ, मतलब इतने खांसते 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 मतलब बीच में सांस भी नहीं ले पाएगा वो, इतने पैरोक्सिम्स आएंगे उसके अंदर। और पोस्ट नेजल ड्रिप होएगी, गले में उसको पीछे रेशा फील होएगा, रेशा जैसे गिर रहा है, और उस रेशा गिरने की वजह से उसको खांसी आएगी, मतलब जब उसके गले में रेशा गिरेगा तो उसकी वजह से उसको खांसी आएगी। और बहुत ज़्यादा बलगम इसमें बन रही होती है, और बहुत सारी पैरोक्सिम्स के साथ ये कफ होती है, और इसमें बीच में मतलब वो सांस भी नहीं ले पाता, इस तरह की इसकी कफ होती है। मशीन गन कफ इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसमें एक लगातार ऐसे करके खांसी आएगी जिसमें मतलब बीच में वो सांस भी नहीं ले सकता, मशीन गन की तरह, जैसे मशीन गन की गोलियां निकलती है उस तरह की कफ होगी। तो ये कोरेलियम रूब्रम, इससे आप याद रखिएगा, कोरेलियम रूब्रम की जो खांसी होती है मशीन गन कफ होती है। तो ये करेक्टरिस्टिक चीज़ें आप याद रखेंगे किसी मेडिसिन की तो आपको बहुत ईजी हो जाता है। स्पॉन्जिया हमने जो है वो पढ़ी ली थी सेकंड पार्ट में, वो आप देखिएगा, उसमें मैंने बहुत डिटेल में बताया, ड्रोसेरा भी उसमें बहुत डिटेल में बताया है। और फिर एक मेडिसिन है हमारी र्यूमैक्स। र्यूमैक्स की कफ कैसी होती है? र्यूमैक्स जो होता है इसमें माइल्डर कफ होती है, बहुत वैसी नहीं होती, हाई इंटेंसिटी वाली कफ नहीं होती, माइल्डर कफ होती है। और इसमें आप पेशेंट को फील होता है गले में जैसे टिकलिंग हो रही है, उसको टिकल कर रहा है, मतलब कुछ उसको लग रहा है अंदर कुछ खुजली सी हो रही है, कुछ खारिश सी हो रही है ना, तो वो मतलब ऐसी कफ होएगी, उसको गले में खारिश फील होएगी लैरिंग्स में। और कांस्टेंट यही जो टिकलिंग है कांस्टेंट एसोसिएटेड विद कफ, टिकलिंग इन थ्रोट, कोल्ड एयर, वेरी सेंसिटिव टू कोल्ड एयर, जैसे ही ठंडी हवा चलनी शुरू हुई तो उसकी वजह से उसके गले में खारिश शुरू हुई और उसको खांसी ऐसी कफ होएगी, तो माइल्डर कफ है ये, ठीक है। ओनली टिकलिंग, नो म्यूकस, म्यूकस फॉर्मेशन इसमें ज़्यादा नहीं होती है। और जैसे जैसे ठंडी हवा बढ़ेगी वैसे वैसे उसकी खांसी बढ़ती जाएगी, ठंडी हवा लगेगी उससे खांसी बढ़ेगी। पेशेंट जब बोलेगा, हंसेगा हल्का सा, तो टॉकिंग एंड लाफिंग एग्रेवेशन में हमारी र्यूमैक्स आएगी। तो पेशेंट जब अपने सिम्टम्स बता रहा है, ज़रा सा भी बोल रहा है तो उसको खांसी आ जा रही है बोलते बोलते, ठीक है। तो ये र्यूमैक्स के मेरी एक पेशेंट आई थी, उनको मैंने दी थी, वो बोल ही नहीं पा रही थी, मतलब अभी मेरे ख्याल से 1 महीने पहले की बात है, दिसंबर के लास्ट की। वो पेशेंट जब खांस रही थी, मतलब खांसी उसको आ कब रही थी, जब वो बोल रही थी, जैसे ही वो बोलना शुरू कर रही थी वैसे उसको खांसी आ जा रही थी। तो वहाँ पे मैंने ये लाफिंग एंड टॉकिंग एग्रेवेशन करके रूब्रिक लगाया था, तो उसमें मैंने र्यूमैक्स आई थी मेडिसिन, और माइल्डर कफ थी उनकी, तो वो र्यूमैक्स दी। सुबह तक उनकी काफ़ी 60 to 70% रिलीव्ड हो गई थी। और इसमें टॉकिंग एग्रेवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है र्यूमैक्स में, और टिकलिंग कफ है माइल्डर कफ है र्यूमैक्स। फिर हमारी एक मेडिसिन सोम्बुकस, सोम्बुकस एक मेडिसिन है। सोम्बुकस में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो उसमें साथ में स्वेटिंग आएगी बहुत ज़्यादा, इसको पर्सपायरेशन बहुत होता है। कफ के साथ अगर पर्सपायरेशन आपको एसोसिएट होता हुआ दिख रहा है, बार्किंग कफ है इसमें, बार्किंग कफ विथ स्वेटिंग, बार्किंग कफ विथ स्वेटिंग, ये है हमारा सोम्बुकस। जब पेशेंट बोले कि मैं खांसते खांसते मतलब पूरा पसीना पसीना हो जाता हूँ, इतनी कफ आती है कि पसीना पसीना हो जाता हूँ, तो वहाँ पे आप सोम्बुकस के बारे में सोच सकते हैं। ड्राइनेस फील होती है उसको, गले में ड्राइनेस फील होएगी। और इंस्पायर तो वो आराम से कर लेता है, जो सांस लेना है इंस्पिरेशन जो है वो प्रॉपर करता है, मगर जब एक्सपायर करता है तब उसको कफ आ जाती है, कफ छिड़ जाती है उसकी, नाक बंद हो जाता है, उसका ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, नाक में रेशा भर जाता है, म्यूकस भर जाता है, ठीक है। तो सोम्बुकस में हमारा क्या कैरेक्टरिस्टिक आया? बार्किंग कफ विथ पर्सपायरेशन और स्वेटिंग, ठीक है। यहाँ पे आप सोम्बुकस के बारे में सोच सकते हैं। हिपरसल्फ के बारे में ऐसे भी आपको पता है, हिपरसल्फ बहुत ही सेंसिटिव होती है मेडिसिन, और बहुत लॉट्स ऑफ कवरिंग लेके आएगी आपके पास, ठीक है, और मतलब पूरा कवर्ड रहेगी, हाइपर चिली मेडिसिन है। तो इसमें हमारी कफ कैसी होती है? बार्किंग कफ विथ लॉट्स ऑफ कवरिंग, जहाँ पे आपको लगे कि पेशेंट एकदम अपने आप को ढक के आया है, नाक वगैरह, मुंह, फेस वगैरह कवर करके आया है प्रॉपर, और उसको खांसी कैसी आ रही है, बार्किंग कफ आ रही है, तो वहाँ पे आप हिपरसल्फ के बारे में सोच सकते हैं। हाइपर सेंसिटिव मेडिसिन है, हल्की सी हवा से भी इसको प्रॉब्लम होती है।
फिर हमारी एक बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज होने वाली मेडिसिन है एंटिम टार्ट। एंटिम टार्ट एंटिम कंटेंट है, तो इसमें एंटिम की वजह से बलगम बहुत होती है इसमें, और छाती पूरी बलगम से भर जाती है। मतलब खांसी इसमें थोड़ी सी आपको पुरानी खांसी मिलेगी, क्योंकि इसमें क्या है, चेस्ट कंजेशन हो चुकी होती है। पेशेंट को पहले गला ख़राब हुआ होगा, फिर थ्रोट में लैरिंग्स में आई होगी, फिर वो इन्फेक्शन जो है हमारी लंग्स में जाके सेटल डाउन हो जाती है और उसमें रेशा पूरा भर जाता है छाती में। तो उसकी वजह से इसकी कफ कैसी होती है, पुरानी होती है, थोड़ी क्रॉनिक हो चुकी होती है। तो सब एक्यूट हम ले सकते हैं या क्रॉनिक कफ में ले सकते हैं, एक्यूट कफ नहीं होती इसकी। और इसकी जो साउंड होती है लाउड रैटलिंग साउंड होती है। और इसमें बच्चा जो है अपने कैरिड डिज़ायर टू बी कैरिड है, तो बच्चे को उठा के घूमना पड़ता है पूरा टाइम, और बहुत ज़्यादा उसको बलगम आता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एंटिम टार्ट, कहीं पे भी अगर आप फीवर है, कफ है, कोल्ड है, कोई भी प्रॉब्लम है, उसमें बच्चा जो है सोता बहुत है, इसमें स्लीप ओवर पावरिंग है। तो कहीं पे भी अगर पेशेंट आ रहा है, कोई बच्चा आ रहा है, वो बोल रहा है कि जब से इसको खांसी हुई तब से इसको नींद बहुत ज़्यादा आ रही है। यहाँ पे आप ओपीएम के बारे में सोच सकते हैं, एंटिम टार्ट के बारे में सोच सकते हैं। दोनों मेडिसिन में नींद बहुत ज़्यादा आती है पेशेंट को। तो पेशेंट के अगर आप पेरेंट आए हैं उससे पूछते हैं, तो बोलते हैं जब से इसको बुखार हुआ है, इसको खांसी हुई है, तो बच्चा सो ही जा रहा है, सुस्त है बहुत ज़्यादा, ठीक है। और इसमें बलगम बहुत है, छाती से खड़खड़ की आवाज़ आएगी, और थोड़ी सी लाउड रैटलिंग का कफ होती है इसकी। और कैरिड डिज़ायर टू बी कैरिड है, तो इसको बच्चे को उठा के घूमना पड़ता है ना, थोड़ा सा क्रैंकी होता है बच्चा। फिर एक मेडिसिन हमारी है काली बाई क्रोम। काली बाई क्रोम भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है कफ के लिए, और इसकी एक बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक है। मैं मेनली इस वीडियो में ज़्यादातर कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स के हिसाब से ही बता रही हूँ कफ का। तो इसमें जो है काली बाई क्रोम में क्या है, रोपी और थिक स्ट्रिंगी कफ होती है, ठीक है। इसकी लार जो होती है काली बाई क्रोम की, वो भी ऐसे ही होती है, रोपी स्ट्रिंगी, जैसे लार ऐसे ऐसे गिर रही होती है पूरी, जैसे रस्सी की तरह स्ट्रिंगी कफ होती है इसकी। स्ट्रिंगी इसकी जो एक्सपेक्टोरेशन होता है ऐसा होता है, जल्दी बलगम निकलता नहीं, क्योंकि वो इतना थिक होता है, इतना गाढ़ा होता है कि वो जल्दी निकलता है। और जब निकलेगा, जैसे सिंक पे गिरेगा, तो उसको पानी से आपको बहाना मुश्किल हो जाएगा, चिपक जाएगा वो एकदम, है ना। और इसमें ये पोस्ट नेजल डिस्चार्ज के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाली मेडिसिन है। मगर अगर इसके मेंटल सिम्टम भी उसके साथ मिलते जुलते हैं, काली के मेंटल सिम्टम्स आप काली की वीडियो में जाके देख सकते हैं। अभी मैंने बनाई नहीं है काली की वीडियो, बनाएंगे, काली ग्रुप की भी वीडियो बनाएंगे। तो उसके साथ अगर इसके मेंटल सिम्टम मिलते हैं, प्लस स्टिकी स्ट्रिंगी कफ है और बलगम ऐसा निकल रहा है, ऐसे बलगम होता है इसका, जब वो बलगम निकलेगा तो ऐसे लंबा लंबा, जैसे इस तरह के। इसमें जो काली के जितने भी हैं, काली बाई क्रोम में जो मेंसेस भी होते हैं वो भी ऐसे होते हैं, स्ट्रिंगी, है ना, स्ट्रिंगी रोपी थिक डिस्चार्जेस हैं इसके। चिकट, मतलब बोलते हैं ना चिकट, एकदम चिपक जाता है ना, सिंक पे डालोगे तो चिपक जाएगा। मैकेनिकली इसको रिमूव करना मुश्किल होता है, और इतना गाढ़ा होता है कि वो उसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है इस कफ को। तो ये हार्डली एक्सपेक्टोरेट होता है, ठीक है। फिर हमारी काली बाई क्रोम हो गई। उसके बाद सिना है। सिना का तो आपको पता ही है मेंटल सिम्टम्स कैसा होता है, बहुत ही इरिटेबल चाइल्ड होता है, टेंट्रम, इजली सेटिस्फाइड नहीं होता, डिसकंटेंटेड चाइल्ड होता है। इसको कुछ भी दे दो ये संतुष्ट नहीं होता बच्चा, किसी भी टाइप से कैप्रिशियसनेस में पड़ा है, कभी ये चाहिए कभी वो चाहिए। जब उसको दो, पहले वही चीज़ मांगेगा और फिर जब उसको वो चीज़ दे दो तो वो नहीं चाहिए उसको। ये कैप्रिशियस नेचर होता है बच्चे का। टेंट्रम इजली है, सेटिस्फाइड नहीं, ये सारा हो गया, इरिटेबल चाइल्ड होता है। और इसका कफ कैसा होता है, सीना का कफ होता है, इतना कफ होता है इसको, इतना कफ होता है कि बच्चा खांसते खांसते एकदम चेहरा उसका लाल हो जाएगा, सांस भी नहीं आती, इतनी ज़्यादा कफिंग होती है उसको। और इसको हम स्पाज्मोडिक कफ भी बोल देते हैं। स्पाज्मोडिक कफ होता है इसमें, खांसते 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 उसका चेहरा लाल हो जाएगा और बहुत इरिटेबल चाइल्ड होएगा, ठीक है। ये हो गया सीना का। फिर हमारा कैफिया एक मेडिसिन है, कॉफिया नहीं कैफिया, और कफ ऑलवेज प्रोसीड द अस्थमा। इसमें क्या है, कफ खांसते खांसते वो अस्थमेटिक कंडीशन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर एक मेडिसिन हमारी स्टिक्टा, ये भी बहुत रेयर मेडिसिन है
और इसमें हॉकिंग कफ होता है, मोर म्यूकस। इसमें क्या होता है ना, स्टिक्टा में बेसिक इसका कैरेक्टरिस्टिक मैं बताऊंगा आपको। इसमें नोज जो होती है ना पेशेंट की, वो पूरी ब्लॉक्ड होती है, प्रॉपर एकदम भरी होती है म्यूकस से, और उसकी वजह से इसको जब ये खांसता है तो रेशा जो नाक में होता है पहले अंदर खींचेगा, फिर कफ करेगा, फिर कफ करेगा ऐसे पहले नाक से रेशा पूरा अंदर गले तक जाएगा उसके, वैसी आवाज आएगी, और फिर वो कफ करेगा। तो इसमें हमारा बेसिकली स्टिक्टा में आप कैसे पहचानोगे, नोज पूरी ब्लॉक्ड होगी, मोर म्यूकस इन नोज, हॉकिंग कफ, हॉकिंग एकम्पनीड बाई कफ। हॉकिंग मतलब वही जो नोज से ऐसे खींच के फिर उसके बाद कफ आएगी। तो कई लोगों में आपने देखा होगा कि गले से अंदर तक आवाज आती है जब वो कफ को अंदर खींचते हैं, फिर उसके बाद वो कफ करते हैं, वहां पे आप स्टिक्टा के बारे में सोच सकते हैं। फिर एक मेडिसिन है, ये भी थोड़ी रेयर मेडिसिन है, मेफाइटिस। और ये हमारी मेफाइटिस जो है कफ एंड्स इन वॉमिटिंग वाली मेडिसिन है, जिसमें कफ करते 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 पेशेंट को वॉमिटिंग आ जाती है या अवत आने लगते हैं, जैसे हम पंजाबी में यहाँ पे बोलते हैं अवत आना। ठीक है, खांसते खांसते एकदम से वॉमिट जैसा अवत आ जाना। ठीक है, तो इसमें कैसा होता है, मेफाइटिस में भी ऐसे ही होता है। जैसे हमारा उसमें इपिकैग भी एक मेडिसिन है जिसमें खांसते खांसते पेशेंट कफ वॉमिट कर देता है। और इसमें क्या होता है, कफ करते खांसते खांसते उसका फेस एकदम ब्लू हो जाएगा, है ना, बेटर बाय कोल्ड वाटर, ठंडे पानी से उसको आराम मिलेगा। नहीं तो ज़्यादातर आप क्या देखो, ये कैरेक्टरिस्टिक हो गया इसका मेफाइटिस का, कि नॉर्मल कफ में हम गर्म पानी पीने की सलाह देते हैं, उससे रिलीफ मिलता है पेशेंट को, मगर इसमें क्या कैरेक्टरिस्टिक है, इसको ठंडा पानी पीने से आराम मिलता है। तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक हो गया। और इसमें कफ एंड्स विथ वॉमिटिंग है और ब्लू फेस विथ कफ। फिर है एक मेडिसिन, ये भी बहुत रेयर मेडिसिन है, कॉकस कैक्टाई, और ये भी हमारी कफ एंड्स इन वॉमिटिंग वाली मेडिसिन ही है। इसमें भी खांसते खांसते पेशेंट वॉमिट कर देता है, मगर इसमें जो रेशा होता है वो बहुत थिक होता है, जैसे कालीबाइक्रोम का रेशा होता है बहुत थिक म्यूकस वाला, वैसे ही इसका भी होता है, और वो गले में होता है। और इस म्यूकस, थिक म्यूकस की वजह से उसके गले में टिकलिंग होती है, जैसे उसके गले में वो रेशा आएगा उसको टिकलिंग सी फील होएगी, इचिंग फील होएगी, और सांस लेने में उसको दिक्कत आने लगेगी, और सांस लेने में दिक्कत आने की वजह से उसमें स्पाज्मोटिक कफ होएगा। और इसमें हमारा मेन दो कैरेक्टरिस्टिक आप ले सकते हो, एक तो कफ एंड्स इन वॉमिटिंग, और एक हमारा थिक म्यूकस इन थ्रोट विच स्टिमुलेट द टिकलिंग इन द थ्रोट, एंड देन स्पाज्मोटिक कफ परसिस्ट। और सांस लेने में इसकी वजह से उसको दिक्कत आने लगेगी। और अर्ली मॉर्निंग मतलब जब पेशेंट सो के उठ रहा है उस टाइम पे इसके अंदर बहुत ज़्यादा एग्रेवेशन है। तो कॉकस कैक्टाई में अर्ली मॉर्निंग एग्रेवेशन है, ड्रोसेरा में रात में एग्रेवेशन है। जैसे ही ड्रोसेरा अपना सर तकिए से लगाता है वैसे ही उसको कफ आना शुरू हो जाती है, और बहुत ड्राई कफ होती है ड्रोसेरा की। ठीक है, फिर हमारी पैरोक्सिम्स के हिसाब से अगर हम बताना चाहें तो एक पैरोक्सिम दो पैरोक्सिम तीन पैरोक्सिम, तीन तरह के मैं बताऊंगी। तो सबसे फर्स्ट हमारा वन पैरोक्सिम में अगर कफ आ रही है एक वाली, तो इसमें हमारी मेडिसिन है कैलकेरिया कार्प। कैलकेरिया कार्प का मेंटल कैरेक्टरिस्टिक आपको पता ही है कैसा होता है। इसका पेशेंट टिमिड होता है, शाई होता है बच्चा, सपोर्ट चाहिए उसको, है ना, स्वेटिंग बहुत आती है इनको, सर पे बहुत स्वेटिंग आती है, मीठा पसंद करते हैं और इनसिक्योर होते हैं। ठीक है, तो इस तरह का बच्चा अगर आपको दिखे और वन पैरोक्सिम वाला कफ हो तो इसमें आप कैलकेरिया कार्प के बारे में सोच सकते हैं। सेकंड है हमारा टू पैरोक्सिम वाला दो पैरोक्सिम अगर करके कफ आ रही है तो इसमें हमारी दो मेडिसिन है, पल्साटिला एंड मर्कसोल। और इसमें हमारे दो पैरोक्सिम से पल्साटिला के आपका नेचर पता है, माइल्ड यील्डिंग होता है बच्चा और कंसोलेशन चाहिए उसको, है ना, वीपिंग टेंडेंसी होती है जब बच्चा, चाहे गोद वाला बच्चा भी आया है तो अगर आप उसको एग्जामिन करेंगे तो आपके पास आना चाहेगा, उससे आपको पता चलेगा कंसोलेशन चाहता है। ठीक है, तो दो मेडिसिन हमने बता दी। मर्कसोल का भी आपको पता ही है बहुत ज़्यादा कैसा होता है, मर्कसोल का नेचर भी बहुत एग्रेसिव होता है, गुस्से वाला नेचर होता है मर्कसोल का। ठीक है, तो हमारा फिर है एक मेडिसिन थर्ड, तीन पैरोक्सिम्स में अगर आ रहा है तो इसमें हमारी क्यूप्रम मेटालिका मेडिसिन है। क्यूप्रम मतलब स्पाजम, क्यूप्रम जहाँ पे आएगा तो वहाँ पे हमारा स्पाजम बोलते हैं, मैंने क्रैम्प्स बहुत आते हैं क्यूप्रम में ना।
तो कफ इन 3 पैरोक्सिम्स में हमारे है। तो क्यूप्रम के बारे में आप सोच सकते हैं। और इसमें भी हमारा जो है बेटर बाई कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडी चीज़ों से उसको आराम मिलता है, ठीक है। और फिर हमारी एक मेडिसिन है जो लाउडेस्ट कफ इन मटीरिया मेडिका के नाम से जानी जाती है, कि इतनी मतलब लाउड होती है इसकी कफ की एक कमरे से दूसरे कमरे तक सुनाई देती है और गूंजती है पूरी इसकी कफ। तो मैं एक्टिंग तो नहीं कर पाऊंगी इसकी, बहुत लाउड कफ होती है। और मतलब पूरे मतलब आप जब पेशेंट खांसेगा तो आपको लगेगा पूरी ज़ोर से खांस रहा है, पूरा मतलब तेज आवाज़ वाली खांसी होती है इसकी। और आउटसाइड द रूम सुनाई देती है। वर्ड्स बाय लाइंग डाउन, ये भी लेटने पे इसको, जैसे ड्रोसेरा में होता है नाइट एग्रेवेशन, और उसमें नाइट है, इसमें लाइंग डाउन है। दिन में भी अगर लेट रहा है तो वो एग्रेवेट हो रही है। तो हाइओसाइमस के बारे में आप जानते ही हैं कैसा होता है उसका मेंटल सिम्टम, बहुत सस्पिशियस होता है, मनी के बारे में बात करता है, और डिल्यूजन बिट्रेड है, ये इसको लगता है कहीं मुझे धोखा ना मिल जाए, तो जल्दी से भरोसा नहीं करता किसी पे। पेशेंट आके डॉक्टर से बोलेगा आप गारंटी देते हो कि आप मेरी बीमारी ठीक कर सकते हो, क्योंकि उसको बिट्रेड की का डर होता है कि मुझे कहीं धोखा ना मिल जाए, मेरे पैसे ना बर्बाद हो जाए, मेरे साथ कुछ गलत ना हो जाए। तो इस तरह का पेशेंट अगर लाउडेस्ट कफ लेके आ रहा है तो आप वहाँ पे हाइओसाइमस दे सकते हैं। फिर एक मेडिसिन है कैप्सिकम जो शिमला मिर्च से बनती है। बहुत ही मतलब हमने कभी यूज़ नहीं किया ज़्यादा कैप्सिकम को कफ में। तो इसमें क्या होता है कफ का, इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम क्या है कैप्सिकम का, जब भी पेशेंट को कफ होएगा तो उसको डिस्टेंट पार्ट पर पेन होएगी, जैसे उसको यहाँ पे दर्द हुआ, कभी घुटने में दर्द हुआ, कभी छाती में दर्द हुआ, डिस्टेंट पार्ट, ठीक है। डिस्टेंट पार्ट में सॉरी कॉल आ गई थी एक, तो डिस्टेंट पार्ट में उसको पेन होएगी जब वो कफ करेगा। तो होम सिकनेस के लिए देते हैं हम बेसिकली कैप्सिकम को। तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं इसका कैरेक्टरिस्टिक है कफ विथ पेन इन डिस्टेंट पार्ट, ठीक है। फिर एक मेडिसिन है ब्रोमियम एक मेडिसिन है। इसमें पेशेंट को गले से खांसी आ रही है, मतलब आप जब खांसेगा वो तो आपको फील होएगा कि उसके गले से आवाज़ आ रही है, गले से खांसी आ रही है, और उसको गले में इचिंग होती है, उसके बाद उसको खांसी आती है, ठीक है। तो ये हमारा ब्रोमियम का है। एकोनाइट के बारे में हमने पढ़ ही लिया था डिटेल में सेकेंड वीडियो में, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा एकोनाइट और बेलोडेना का मैंने उसमें डिफरेंस भी बताया, आप वो भी देख लीजिएगा। इपिकैक मेडिसिन है, ये भी बहुत ही ज़्यादा कॉमनली यूज्ड मेडिसिन है और मैंने बहुत यूज़ की है इस बार विंटर्स में और बहुत अच्छे रिजल्ट मिले इसके। ब्रोंकाइटिस, अर्ली स्टेज ब्रोंकाइटिस के स्टेज में भी हम देते हैं इसको, अर्ली स्टेज में। एब्डोमिनल रेस्पिरेशन, और एब्डोमिनल रेस्पिरेशन उसको मतलब फील होएगा जैसे एब्डोमिनल रेस्पिरेशन, पेट से सांस ले रहा है। नोजिया विद गैगिंग, ठीक है। इसमें भी हमारा कफ एंड विद वॉमिटिंग में है। इसमें मेरा एक बहुत ही अच्छा केस है एक बच्चे का, जो मैंने उसको मेडिसिन दी थी। वो बच्चा आया था मेरे पास और खांसते खांसते एकदम अवत ले रहा था, अवत ले जा रहा था बार बार, जैसे वॉमिट कर देगा, मगर वॉमिट आ नहीं रही थी उसको, बस वो ऐसा लग रहा था जैसे वॉमिट कर देगा। तो उस टाइम पे मैंने उसको वो मेडिसिन दी इपिकैक, और मेरे ख्याल से मैं उसकी बहन का केस ले रही थी, न्यू केस था उसका भी, तो मैं केस ले रही थी और 10-15 मिनट के अंतर में उसका 50% से ज़्यादा खांसी, जो वो लगातार खांसी जा रहा था जब मेरे क्लिनिक पे आया था। तो 10-15 मिनट में उसकी 50 से 60% खांसी वहीं पे रिलीफ हो गई थी मेरे क्लिनिक पे ही। तो बहुत अच्छे रिजल्ट हैं अगर आप करेक्टरिस्टिकली हर एक चीज़ को मैच करके मेडिसिन दे रहे हैं, तो बहुत ही फास्ट होम्योपैथी काम करती है, सिंगल डोज में काम करती है। तो हमारा इपिकैक का हो गया। इसमें जो होता है इपिकैक और एंटिमटाट बताया था ना, हाँ एंटिमटाट में भी ऐसे ही होता है। तो उसमें क्या है कि कोटेड टंग होती है, सॉरी ये मिस्टेक होगी, एंटिमटाट नहीं, एंटिम क्रूड में होती है कोटेड टंग। तो हमारा इपिकैक में क्या होती है, टंग इसकी क्लीन होती है। फर्स्ट ड्राई स्टेज ऑफ ब्रोंकियल अस्थमा में भी देते हैं इसको हम, और नोजिया, रेटलिंग, ब्रेथलेसनेस, न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व इसमें डिस्टर्ब होती है, जिसकी वजह से न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व डिस्टर्ब होती है, जिसकी वजह से इसमें नोजिया और वॉमिटिंग वाली फीलिंग आती है, और रेटलिंग कफ होती है इसमें, ठीक है।
और इसमें भी हमारा खांसते खांसते पेशेंट को लगता है वॉमिट हो जाएगा। फिर एक मेडिसिन है जेस्टीशिया, आफ्टर द एक्सपोजर रनिंग नोज, स्नीजिंग, ड्राई कफ एंड कॉन्स्टिपेशन। ठीक है, जेस्टीशिया भी बहुत यूज़ करते हैं लोग आफ्टर, मैंने अभी तक ऑनेस्टली अभी नहीं यूज़ किया कभी। इसमें क्या होता है, जैसे ही ठंड का एक्सपोजर आया तो रनिंग नोज शुरू हो जाएगा, स्नीजिंग बहुत आएगी इसमें, जेस्टीशिया में स्नीजिंग आएगी बहुत ज़्यादा, ड्राई कफ होएगी और विथ कॉन्स्टिपेशन होएगा साथ में। ओसीमम एक मेडिसिन है। ओसीमम में क्या है कैरेक्टरिस्टिक, इरिटेबिलिटी विद रेड लिप्स विद एक्यूट कफ, कोल्ड एंड कोराइजा साथ में होगा और उसको बहुत इरिटेबल होएगा पेशेंट और लिप्स उसके बिल्कुल रेड होएंगे और कफ उसकी एक्यूट कफ होएगी। ठीक है, फिर ब्रायोनिया बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली एक मेडिसिन है। ब्रायोनिया को थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहिए था मुझे, मगर मैं अलग से किसकी वीडियो बनाऊंगी जिसमें इसके मेंटल सिम्टम्स वगैरह सारा कुछ बताऊंगी। तो ब्रायोनिया कैसा, ब्रायोनिया को हम ड्राइनिया बोल देते हैं, ड्राई, इसमें ड्राइनेस बहुत कैरेक्टरिस्टिक होती है। तो इसकी कफ भी कैसी होगी, ड्राई कफ होएगी। और इसमें बेसिकली पेशेंट क्या करता है, जब भी खांसता है तो अपने चेस्ट को होल्ड करता है, ड्यूरिंग कफिंग होल्डिंग द चेस्ट और विथ कॉन्स्टिपेशन। ड्राइनेस इसको हर जगह मिलेगी तो उसकी वजह से इसके अंदर कॉन्स्टिपेशन होता है, स्टूल बहुत ड्राई होता है ड्यू टू ड्राइनेस, और डिज़ायर टू रिमेन इन बेड, ये इसका हमारा एक रूब्रिक ले सकते हैं इसको, मतलब मोशन एग्रवेशन होती है, बस पड़ा रहेगा बेड के ऊपर, हिलेगा डुलेगा, जैसे हिलेगा डुलेगा वैसे इसकी एग्रवेशन है, कफ हो जो भी प्रॉब्लम है सब में इसमें मोशन एग्रवेशन है। डू नॉट डिस्टर्ब, कोटेड टंग होती है इसकी, इसको प्यास बहुत लगती है ड्यू टू ड्राइनेस, जब मूव करेगा तो एग्रवेशन होगी। एक्सपोजर टू ड्राई कोल्ड एयर एंड सैन एक्सपोजर से इसको एग्रवेशन है। चेस्ट में और हेड में पेन हो जाती है, मतलब इतना खास खास के इसके चेस्ट में भी पेन होने लगती है, सर में भी दर्द होने लगता है। पेशेंट बोलते हैं कई बार आके कि खास के मेरे सर में दर्द हो गया, खास के मेरे छाती में दर्द हो गया, है ना। तो वहाँ पे आप ब्रायोनिया के बारे में सोच सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कंजूस होते हैं ये, है ना। तो ड्राइनेस बॉडी में है, ड्राइनेस माइंड में भी है, इमोशनलेस होते हैं, कंजूस होते हैं, है ना। तो स्पॉन्जिया मैंने बता दिया था आपको, स्पॉन्जिया आप देख लीजिएगा। फिर एक मेडिसिन है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम की बहुत एक कैरेक्टरिस्टिक है, इसमें खांसते यूरिन पास हो जाता है। कई पेशेंट आके बोलते हैं आपको कि मैं खांसते मतलब इतना प्रेशर पड़ता है कि मेरा यूरिन भी निकल जाता है। तो वहाँ पे आप कॉस्टिकम के बारे में सोच सकते हैं। रिजेक्ट टू वार्म वाटर बाय कोल्ड वाटर, वार्म वाटर नहीं ले सकता, ठंडा पानी लेने से इसको अच्छा लगता है। इनवॉलंटरी यूरिनेशन ड्यू टू कफिंग, ठीक है। और फिर हमारा क्यूप्रम हमने पढ़ लिया था, स्पाज्मोटिक कफ, थ्री पैरोक्सिम्स और स्पाज्म, इसमें स्पाज्म्स होते हैं, क्रैम्प्स होते हैं, न्यो स्पाज्म न्यो क्यूप्रम, ठीक है। इसलिए इसका कफ भी है कैसा, स्पाज्मोटिक कफ। डेल्कामारा जो है इसमें कैरेक्टरिस्टिक आपका रेनी वेदर अगर आ जाए, एकदम से सडन चेंज ऑफ वेदर, गर्मी है और एकदम से बारिश पड़ गई, ठंडा हो गया मौसम, तो उसकी वजह से रनिंग नोज, स्नीजिंग बहुत होती है। इसमें भी डेल्कामारा में भी बहुत स्नीजिंग होती है, 3+ में पड़ी है स्नीजिंग में। कोराइजा वॉकिंग सडन रेन एक्सपोजर से, और एक्सेसिव म्यूकस सिक्रेशन होएगी। इसमें साथ में सडन चेंज ऑफ वेदर की वजह से अर्टिकेरिया होने लगता है, तब छपाकी सी पड़ जाती है स्किन पे, जैसे चींटी काटती है वैसी इरप्शंस आने लगती हैं। विद नो फीवर, ठीक है, अर्टिकेरिया विद नो फीवर। कॉजेशन इज कोल्ड एक्सपोजर बट बेटर बाई कोल्ड एप्लीकेशन, मतलब उसको कॉजेशन भी कोल्ड एक्सपोजर से और ठंडी चीज़ों से आराम भी है। तो डेल्कामारा ये हो गया। रस्टॉक्स सडन चेंज ऑफ वेदर, और इसमें मसल पेन होगी, रस्टॉक्स में मस्कुलर पेन होती है, और इसमें भी हमारा अर्टिकेरिया होता है, इचिंग आफ्टर रेन, और रेस्टलेस होता है इसमें पेशेंट, बहुत मेंटल रेस्टलेसनेस होती है इसमें, बेटर बाय वार्म मेंटल नहीं, फिजिकल रेस्टलेसनेस होती है इसमें, और बेटर बाय वार्म एप्लीकेशन, और इचिंग में जो है इसको वार्म एप्लीकेशन से एम्लोरेशन होती है, जैसे अर्टिकेरिया है उसमें वार्म एप्लीकेशन से एम्लोरेशन है। फिर एक मेडिसिन सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड में रेवेनस एपेटाइट, मतलब खांसी हुई मगर उसको भूख बहुत ज़्यादा हो जाती है इसकी, ठीक है। ड्यूरिंग एनी एक्यूट सिचुएशन, कफ, कोल्ड, कोराइजा, ठीक है, रेवेनस एपेटाइट, इसकी भूख बढ़ जाएगी कफ के दौरान, तो वहाँ पे आप सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में सोच सकते हैं। एलियम सिपा एक मेडिसिन है जो प्याज के रस से बनती है, और इसमें क्या होता है कि
कफिंग होल्डिंग हिज थ्रोट स्पॉन्टेनियस, मतलब जब वो कफ करेगा तो अपने थ्रोट को पकड़ेगा ऐसे, जब खांसेगा थ्रोट को पकड़ के खांसेगा, और ये इसका स्पॉन्टेनियस रिफ्लेक्स होता है। जैसे उसको कफिंग आएगी वैसे वो थ्रोट को पकड़ेगा, ठीक है। वहाँ पे एलियम सीपा सोच सकते हैं आप। इसमें जो डिस्चार्जेज होते हैं वो ब्लैंड डिस्चार्ज होते हैं, यूफ्रेजिया में हमारे एक्रिट डिस्चार्ज होते हैं। तो और पल्साटिला जो है हमारी मेडिसिन, आपको पता ही है पल्साटिला के बारे में, मैंने 2 पैराक्सिम्स में बताया था। और इसमें पेशेंट बच्चा जो होएगा आपकी कंसोलेशन चाहेगा, सिंपैथी चाहेगा, कंसोलेशन एम्बुलेशन है, ब्लाइंड डिस्चार्ज हैं। और जब इसमें बलगम पीला हो जाता है, ग्रीनिश येलोइश डिस्चार्ज होते हैं, तो पुराना होता है वो कफ, मतलब वो बलगम जो है पुरानी होती है, तो इसमें डिस्चार्जेज येलोइश ग्रीनिश भी होते हैं। कैमोमिला जो है, कैमोमिला का बच्चा आपको पता ही है कैसा होता है, बहुत इरिटेबल, बहुत टेंट्रम वाला और बहुत गुस्से वाला, और इसका क्राई भी बहुत इरिटेबल होता है। तो इसमें बच्चा कफ कोल्ड के साथ अगर आ रहा है, इरिटेबल है और स्पिट कर रहा है, कई बच्चे होते हैं ना स्पिट करते हैं दूसरों के पास, स्पिट कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप कैमोमिला के बारे में सोच सकते हैं। शिना कैसा होता है कि इतना इरिटेबल होता है, अब डॉक्टर का और मदर का बाल खींचना शुरू कर देता है, इतना इरिटेबल होता है, मतलब जो भी उसकी केयर कर रहा है उसके भी बाल खींचना शुरू कर देता है, इस तरह का होता है सिना। तो ये सारी मेडिसिन थी, लगभग 30 से 35 मेडिसिन बताई, और 30 मिनट की वीडियो भी हो गई। मैंने बहुत ट्राई किया कि छोटी वीडियो बने, मगर हो ही जाती है लंबी अगर आप थोड़ा डिटेल में पढ़ोगे तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो, प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए, और साथ में सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को क्लासिकल व्यू ऑफ होम्योपैथी, और लाइक करिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने होम्योपैथिक फ्रेंड्स के साथ, होम्योपैथिक डॉक्टर्स के साथ, अपने ग्रुप्स में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक मेरी लर्निंग पहुंच पाए। और थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।